नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, ओम दिनकराय नमः। बोलिए सूर्य देव भगवान की। भक्तों, भगवान सूर्य देव नारायण जो प्रत्यक्ष देवता हैं, जो नित्य प्रति पूर्व दिशा से उदित होते हैं और सारी सृष्टि से अंधकार मिटाते हैं, कहते हैं जिस प्राणी पर भगवान सूर्य देव की कृपा होती है वह जीवन में राजयोग को प्राप्त करता है। इसीलिए भक्तजन हर रविवार को भगवान आदित्य नारायण का व्रत उपवास करते हैं। सुबह उगते सूर्य को जल का अर्घ्य प्रदान करते हैं, सारा दिन उनके 12 नामों का उच्चारण करते हैं तथा सायंकाल को पावन रविवार व्रत कथा के पश्चात आरती चालीसा का पठन कर उन्हें गुड़ और गेहूं के बने मीठे आहार का भोग लगाते हैं। वो व्यक्ति जीवन में समस्त सुख भोग कर अंत में भगवान सूर्य की किरणों में विलीन हो जाते हैं। तो आइए सुनते हैं पावन रविवार व्रत कथा। बोलिए भगवान सूर्य नारायण की। पावन रविवार व्रत गाथा जो कोई सुनता और सुनाता हो कल्याण जी, पाता रवि से वरदान जी। पाता रवि से वरदान जी। इनको जल का अर्घ्य चढ़ा लो, 12 नामों को तुम गा लो, ले लो नाम जी, दिनकर करेंगे कल्याण जी। दिनकर करेंगे कल्याण जी। कथा इस प्रकार से है भक्तों। किसी गांव में एक बुढ़िया रहा करती थी, नित्य प्रति भगवान सूर्य का पूजन आराधन करती। रविवार सुबह सूर्योदय से पहले उठकर पड़ोसन की गाय का गोबर लाती, घर आंगन लीपती, फिर स्नान इत्यादि कर उगते सूर्य को जल का अर्घ्य देती। दिन भर भगवान सूर्य के 12 नामों का उच्चारण करती। सायंकाल को सूर्य देव का पूजन आरती चालीसा का पठन करती। उसके पश्चात भगवान सूर्य को गुड़ और गेहूं से बने मीठे भोजन का भोग लगा स्वयं भी एक समय प्रसाद ग्रहण करती। इस तरह उसका जीवन सकुशल चल रहा था और भगवान सूर्य देव की कृपा बनी हुई थी। उगते सूर्य को अर्घ्य चढ़ाती, 12 नामों को वो गाती। आरती चालीसा पढ़ती थी, गुड़ गेहूं का भोग लगाती। जीवन में सब सुख था सारा, हो आराम से उसका गुजारा, लेती नाम जी, करती रवि को वो प्रणाम जी। करती रवि को वो प्रणाम जी। पावन रविवार व्रत गाथा जो कोई सुनता और सुनाता हो कल्याण जी, पाता रवि से वरदान जी। पाता रवि से वरदान जी। जय सूर्य देव। उधर पड़ोसन बुढ़िया का सुख देखकर मन ही मन जलती रहती। उसने सोचा कि शायद ये उसकी गैया के गोबर का प्रताप है। सो अगली रविवार उसने अपनी गैया को घर के भीतर बांध दिया। इधर बुढ़िया सुबह गोबर लेने गई तो देखा वहां तो गैया ही नहीं है। गैया नहीं थी तो गोबर भी न ला सकी। उसका मन
क्षुब्ध हो गया भक्तों। उसने व्रत तो रखा पर नहीं सूर्य को अर्घ्य चढ़ाया, नहीं द्वादश नामों का उच्चारण किया, ना आरती चालीसा गाई और नहीं गुड़ गेहूं का भोग लगाया। रात को स्वप्न में भगवान सूर्य ने जब बुढ़िया से प्रश्न किया तो उसने बताया कि ये सब गोबर ना मिलने के परिणाम वश हुआ है। सूर्य देव ने कृपा की भक्तों। अगली सुबह बुढ़िया ने अपने आंगन में कपिला गाय और उसके बछड़े को बंधा पाया। बस फिर क्या था, अगले रविवार कपिला ने स्वर्ण का गोबर दिया, परंतु बुढ़िया सूर्य भक्ति में इतनी लीन थी कि उसने स्वर्ण के गोबर से आंगन को लीप दिया और फिर पूरे विधि विधान से सूर्य देव का व्रत उपवास किया। इस पर पड़ोसन तो और भी जल गई। अगले रविवार बुढ़िया के उठने से पहले कपिला का गोबर चुरा लाई। क्या देखती है कि ये गोबर तो सोने का है। सोने का गोबर जो देखा, माथा उस औरत का ठनका। क्यों ना राजा को बतलाऊं, बुढ़िया की गई या छिनवाऊं। भेद ये राजा को बतलाया, उसकी गैया को छिनवाया, किया ये काम जी। बुढ़िया बड़ी थी परेशान जी। बुढ़िया बड़ी थी परेशान जी। पावन रविवार व्रत गाथा, जो कोई सुनता और सुनाता हो कल्याण जी। पाता रवि से वरदान जी। पाता रवि से वरदान जी। पड़ोसन की शिकायत पर राजा ने बुढ़िया की कपिला गाय को छीन लिया। बुढ़िया ने बहुत प्रार्थना की पर सैनिक न माने। इधर सूर्य देव कुपित हो गए। अगले रविवार कपिला ने स्वर्ण का गोबर नहीं दिया तो राजा ने पड़ोसन को कारागार में डलवा दिया। इधर राजा को रात को स्वप्न में सूर्य देव ने दर्शन दिए और सारा सत्य बताया। सुबह राजा को अपनी भूल का पश्चाताप हुआ। उसने बुढ़िया को कपिला गाय के साथ साथ अनेकों उपहार सहित उसे अपने गांव लौटा दिया और पड़ोसन को झूठ बोलने के आरोप में मृत्यु दंड सुनाया। इधर बुढ़िया फिर से रविवार व्रत पूजन करने लगी, पर उसका हृदय तो पड़ोसन के लिए व्याकुल रहता था। राजा के वो पास में आई, दी राजा को उसने दुहाई। पड़ोसन को क्षमा दान तो दीजिए, इतनी कृपा राजन कीजिए। राजा को दया थी आई, पड़ोसन मुक्त करवाई, किया ये काम जी। राजा को करते वो प्रणाम जी। राजा को करते वो प्रणाम जी। पावन रविवार व्रत गाथा, जो कोई सुनता और सुनाता हो कल्याण जी। पाता रवि से वरदान जी। पाता रवि से वरदान जी। जय सूर्यदेव। बुढ़िया और पड़ोसन दोनों अपने गांव लौट आए। पड़ोसन को अपनी भूल पर भारी पश्चाताप हुआ भक्तों, और अब वो दोनों माँ बेटी की तरह रहने लगी। रविवार
सूर्योदय से पहले उठती, कपिला गाय के स्वर्ण के गोबर से घर आंगन लीपती, फिर स्नान ध्यान कर उगते सूर्य को जल का अर्घ्य चढ़ाती। दिन भर भगवान सूर्य के 12 नामों का उच्चारण करती। सायंकाल व्रत कथा सुनती और सुनाती, आरती चालीसा करती और गुड़ गेहूं का मीठा भोग भगवान सूर्य को लगाती। इस तरह वो दोनों जीवन पर्यंत सूर्य भक्ति में लीन रहे और अंत काल में भगवान सूर्य नारायण के प्रकाश में विलीन हो गए। ऐसे ही जो प्राणी सच्ची श्रद्धा, भाव और विश्वास तथा पूरे विधि विधान से भगवान सूर्य के रविवार के व्रत करता है, व्रत कथा सुनता है, 12 नामों को गाता है, उन्हें जल का अर्घ्य चढ़ाता है, उन्हें भगवान सूर्य की विशेष कृपा प्राप्त होती है। तो बोलिए भगवान सूर्य नारायण की। उगते सूर्य को अर्घ्य चढ़ा लो, चंदन का इन्हें तिलक लगा लो। 12 नामों को फिर गा लो, सूर्य कृपा भक्तों तुम पालो। भव में डोलेगी ना नैया, दिन कर देवा पार लगैया, करते पार जी भक्तों का करते हैं उद्धार जी। भक्तों का करते हैं उद्धार जी। पावन रविवार व्रत गाथा, जो कोई सुनता और सुनाता हो कल्याण जी, पाता रवि से वरदान जी। पाता रवि से वरदान जी, पाता रवि से वरदान जी, पाता रवि से वरदान जी, पाता रवि से वरदान जी। जय प्रभाकर प्रभु जय हो दिनकर भगवान। जय प्रभाकर प्रभु जय हो दिनकर भगवान। तुम त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान। त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान। रोशन होती धरती तुम्ही से सदा, रोशन होती ये धरती तुम्हीं से सदा। पूजे 10 दिक्पाल देव तुम हो महान। मुझे 10 दिक्पाल देव तुम हो महान। जय प्रभाकर प्रभु जय हो दिनकर भगवान। तुम त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान। त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान।
जय प्रभाकर प्रभु जय हो दिनकर भगवान जय प्रभाकर प्रभु जय हो दिनकर भगवान तुम त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान जय प्रभाकर प्रभु जय हो दिनकर भगवान तुम त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान जय सविता जय जयति दिवाकर जय सविता जय जयति दिवाकर प्रातः उठ के सभी तुझे करते प्रणाम उठ के सभी तुझे करते प्रणाम जय प्रभाकर प्रभु जय हो दिनकर भगवान जय प्रभाकर प्रभु जय हो दिनकर भगवान तुम त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान जय प्रभाकर प्रभु जय हो दिनकर भगवान तुम त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान त्रिगुण स्वरूपा है आदित्य महान सुखदायक प्रभु दुखहारक प्रभु सुखदायक प्रभु दुखहारक प्रभु हो बे इसका कल्याण जपे जो तेरा नाम उसका कल्याण जपे जो तेरा नाम जय